Hello friends, today I am very much excited because of two reasons. The first reason is I got my Keychron K2 V2 keyboard delivered today, and the second reason, one special guest is going to unbox this keyboard, and she is none other than my daughter Navya. Hi Navya. Hello. Welcome to the channel. So Navya also loves keyboard and she also loves to type on keyboard. She also wants to have better experience, better typing speed. So let me give this keyboard to Navya. Navya इसे लीजिए और ये Keychron K2 का कीबोर्ड जो है, जैसा मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था, ध्यान से काटना बेटा, ये मैंने ब्राउन स्विचेज में ऑर्डर किया है और दिस साइड, दिस वन, या तो बेसिकली कीबोर्ड मैंने ये एक अच्छा एक्सपीरियंस के लिए लिया है, अच्छी कोडिंग एक्सपीरियंस के लिए लिया है और देखते हैं कैसा अनुभव रहता है मेरा। और यहाँ पर एक मिनट, इसको ऐसे, जैसा मैंने बताया था, मेरे पास ऑलरेडी लॉजिटेक का कीबोर्ड है, कुछ इस तरीके का, जो एक साइलेंट कीबोर्ड है और मैं अपग्रेड करना चाहता था, तो देखते हैं किस तरीके का कीबोर्ड। एक मिनट, नाइफ नीचे रख दीजिए। पैकेजिंग जो है, ये कीक्रॉन की वेबसाइट से मैंने ऑर्डर किया था। पैकेजिंग ओके ओके है और ये पैकेजिंग मुझे 3 दिन में डिलीवर हुआ ब्लू डार्ट के थ्रू। इसे मैं रख देता हूँ और ये रहा हमारा कीक्रॉन K2 कीबोर्ड। आप ध्यान से देखिए। सो दिस इज वेरी ब्यूटिफुली बॉक्स्ड, आई वुड से, और मुझे काफ़ी अच्छा इसका पैकेजिंग लग रहा है। और इसके ऊपर सबसे पहले लिखा हुआ है Keychron K2 और इसमें कीज बने हैं, ये इंडिया लिखा हुआ है, यहाँ आप देख सकते हो, राइट, क्योंकि ये इंडियन वेबसाइट के थ्रू ऑर्डर किया है। और इसमें लिखा हुआ है अ टैक्टाइल मैकेनिकल कीबोर्ड फॉर पीक प्रोडक्टिविटी। सो ये कीबोर्ड जो है प्रोडक्टिविटी के लिए है, ऑफिस यूज के लिए है। और चलिए इसके पीछे के कुछ हम फीचर्स की हम बात करें। अगर आप यहाँ पर इस तरफ यहाँ पे आ रहा है, तो इसमें सबसे पहला है कॉम्पैक्ट डिजाइन, डॉल कंपैटिबिलिटी, मतलब ये एप्पल और विंडोज के मशीन्स में कनेक्ट हो जाएगा। ये वायरलेस कीबोर्ड है, 3 डिवाइसेस से ये कनेक्ट कर सकता है। बैटरी लाइफ इसकी काफ़ी अच्छी है, 4000 mAh इसका, आप इसे हटाइए ना भैया, 4000 mAh इसकी बैटरी है। और इसमें लाइटिंग इफेक्ट्स काफ़ी है, ऑल्दो मैं लाइटिंग इफेक्ट्स का काफ़ी बड़ा फैन नहीं हूँ, बट लेट्स सी। और इससे पहले मैं आपको ये भी दिखाता हूँ, मेरे पास ये जो पुराना कीबोर्ड था, जो मैंने यूज किया था बेसिक, कि कैसा मैकेनिकल कीबोर्ड का की फीलिंग होती है। तो ये भी काफ़ी अच्छा, रेड स्विचेस थे इसमें। इसके अगर आप कीज की आवाज़ सुनो, तो ये भी 1500 2000 के रेंज के हिसाब से काफ़ी अच्छा था। So let's see How how. many you get keyboard? How many you keyboard? Yeah, let's see. ये आपने निकाला अभी? Yes. Okay. So let us see how it goes. हमें यहाँ पे कट लगाना है एक। Give me the knife. I Okay. do not have to. Okay. So यहाँ पर हमें एक कट लगाना है this side. Because if you do not read the instructions how to cut it, it will fail and you will have a broken packaging. Yeah. Yeah. So बहुत ध्यान से हमें इसको अनबॉक्स करना है कुछ। So यहाँ से हमारा ये आपका अनबॉक्स हो गया। नाउ इसके बाद सबसे पहले एक क्वेश्चन है, हम इसको साइड में रख देते हैं। We have this beautiful designed cover. It's To help. yeah, to help. So यहाँ पे वो कीज की इंफॉर्मेशन 1 सेकेंड यहाँ पे दी हुई है, आपको ये पीछे का दिख रहा होगा, And there's also extra keycaps. राइट। तो विंडो यूजर के लिए आपके अलग से कुछ कमांड की जगह ऑल्ट और ऑप्शन की जगह विंडो की दिए हुए हैं। तो ये कुछ एक्स्ट्रा की है और इसमें सारे मैनुअल्स दिए हैं, किस तरीके से आप ब्लूटूथ में कनेक्ट करोगे और किस तरीके से आप बेसिकली ऑन ऑफ करोगे, तो सारी इन्फॉर्मेशन आपके मैनुअल में दिया है। इसे भी मैं साइड में रख लेता हूँ।
और then we have this cable. You see, this is the cable, charging cable है ये हम You plug in your PC and let it charge. It charges completely fast. या तो USB-C to USB-A है और ये केबल भी मैं अभी साइड में रख देता हूँ. And then we have some extra keys, okay, for window users जो हम इसको करेंगे लगाएंगे. And this is If there's any broken key puller. keypads, यहाँ से मैं कीज को पुल करने के लिए ये हम यूज करेंगे. if And there's then any broken keycaps, you have to remove that and put the extra keycaps. That will work. yeah, and this is the Keychron Bluetooth mechanical keyboard details. ये मैनुअल है completely कैसे यूज करना है. इसे भी मैं साइड में कर देता हूँ. और सबसे बेटर पार्ट हमारा जो है कीबोर्ड, इसकी रैपिंग भी काफी अच्छी की हुई है. एंड आई होप दिस कीबोर्ड, ओ माय गॉड. सो फर्स्ट फीलिंग after using 3000 and 2000 rupees keyboard, this is definitely premium material keyboard, right? So इसे पकड़ने से काफी एक अच्छी फीलिंग आ रही है. और आई डोंट नो, बट इसका जो एस्केप की है ये उल्टा लगाया हुआ है. आई डोंट नो ये ऐसा क्यों है. मे बी इंस्टॉलेशन के टाइम पे गलत उल्टा लगाया हुआ है. बट आई हैव टू सी, रेस्ट थिंग्स आर परफेक्टली फाइन. और इसकी मैं टाइपिंग This one's the better. Shift is better. Shift is better. Enter, delete. Okay. This is the red Gatorade. So my initial impression is very nice. ये काफी कॉम्पैक्ट लगा मुझे. A little bit bulky, but that is manageable. That is good. मुझे अल्युमिनियम में इसे ऑर्डर करना था, बट मुझे वो अवेलेबल नहीं था, तो मैंने इसे प्लास्टिक वाले वर्जन में इसे यूज किया है. सो अब मैं इसे सेटअप कर लूंगा और नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके टाइपिंग एक्सपीरियंस को आपके सामने डिटेल में बताऊंगा. तो ये थी अनबॉक्सिंग वीडियो और मुझे ये काफी पसंद आया है फिलहाल. और इसको सेटअप करने के बाद नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके टाइपिंग एक्सपीरियंस के बारे में आपको बताऊंगा. Like and subscribe. यस, लाइक एंड सब्सक्राइब दिस वीडियो. एंड मिलता हूं मैं अपने अगली वीडियो में. थैंक यू.